योग गुरु स्वामी रामदेव ने जब से छोटे पर्दे की दुनिया में कदम रखा है तब से लोगों में विरोध के स्तर फूटने लगे हैं। इसी के चलते आज रेवाड़ी में लोगों का गुस्सा उस वक्त फूट पड़ा जब स्वामी रामदेव ने अहि समुदायों को लेकर अपने सीरियल में कुछ अपमानजनक नक शब्द कहे डाले और बीएसएफ में खाने को लेकर आवाज उठाने वाले तेज बहादुर के साथ लोग एकत्र जिला सचिवालय पहुंचे, जहां राजीव चौक पर उन्होंने अहिरवाल रेजिमेंट संघर्ष समिति के नेतृत्व में स्वामी रामदेव का पुतला फूंका और जमकर नारेबाजी की। साथ ही डीसी में स्थानीय विधायक को ज्ञापन भी सौंपा। अभी हम डीसी को जो है ज्ञापन देंगे, यहाँ पर माननीय एमएलए साहब को ज्ञापन दिया है और हम जो है क्षेत्र वाइज हर तहसील में इस तरह का प्रोग्राम चलाएंगे और हमारी जो है समाज को जागरूक करेंगे कि इससे बचें, कहीं ऐसा ना हो जैसे प्रदेशों में आप देख रहे हो जातिवाद कौमीवाद के जो दंगे हो रहे हैं वो हमारे इस क्षेत्र में ना पनपे, ऐसी ताकतें, उसके लिए हम पुरजोर से विरोध। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर हाजिर होते हैं प्रदेश की तमाम खबरों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।